हेलो दोस्तों, मैं विनीता पांडे आपका स्वागत करती हूँ पहाड़ी बुआरी में। नमस्कार। डांस तो हम रोज़ ही करते हैं दोस्तों। आज हम आपको काढ़ा बनाना बता रहे हैं, जो सर्दियों में बहुत ही अच्छा होता है। इसका सुबह सुबह सेवन करना चाहिए। तो हमने गैस में एक फ्राईदान रखा है, उसमें हम 1.5 गिलास पानी डाल रहे हैं। इसमें लौंग डालेंगे, हम लौंग पीस रहे हैं। इसको हल्का दरदरा कर रहे हैं हम पीस के। इसको हम पीस के डालेंगे लौंग को। देखिए, इसको हमने पीस लिया है हल्का सा, और हम इसमें काढ़े में डाल रहे हैं। देखिए, और इसमें हमने अदरक डाला है, अदरक कद्दूकस किया है हमने, जो हम काढ़े में डाल रहे हैं। ये कफ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें हम काली मिर्ची डाल रहे हैं, जो सर्दियों में बहुत ही अच्छी होती है। देखिए दोस्तों, ये हल्का हल्का सा उबलने लगा है। इसमें हम फिर तेज पत्ता डालेंगे। देखिए, थोड़ा हमने इसकी आंच को बढ़ा लिया है। और इसमें हम अजवाइन डालेंगे, जो हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जो हमारे पेट में गैस वैस बनती है, उसके लिए बहुत ही अच्छा होता है ये। देखिए दोस्तों, हल्का हल्का उबलने लग गया है। अब हम इसमें तुलसी के पत्ते डालेंगे। तुलसी के पत्ते बहुत ही अच्छे होते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। ये बहुत ही गुणकारी होती है तुलसी, जो सबके घरों में आसानी से मिल जाती है। देखिए, अब हम तेज पत्ता डालेंगे इसमें। इसको बीच से थोड़ा फाड़ लेंगे, तोड़ लेंगे इसको पत्ते को, और हम इसमें डाल देंगे। इसको पूरा पानी में डुबा लेंगे, अच्छे से चम्मच से हिला लेंगे। देखिए, अब ये उबलने लगा है। देखिए, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है। देखिए, कितना अच्छा कलर आ गया इसका। हमने इसमें लौंग, अदरक, काली मिर्च, तेज पत्ता, अजवाइन, तुलसी के पत्ते डाले हैं। तो देखिए दोस्तों, अब ये पक के तैयार हो गया है। देखो, इसमें उबाल आ गया है। अब हम इसको एक कप में निकालेंगे। अब हम गैस बंद कर लेंगे। अब हम इसको एक कप में निकाल रहे हैं। देखिए दोस्तों, हमने कप में निकाल लिया है। वैसे ये काढ़ा ज़्यादा सर्दियों में बुजुर्ग लोग के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो गया है। अगर हमारा वीडियो पसंद आया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए।